अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं दीन इलेक्ट्रॉनिक्स HVAC यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है राशिद। दोस्तों, ये हमारे पास एक डाउनलांस का 1.5 टन का नॉन इन्वर्टर एसी है, सादा एसी। तो इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। इसमें इशू ये आ रहा है कि ये रिमोट से इनडोर ऑफ हो जाता है, रिमोट से आउटडोर डायरेक्ट चलता रहता है। तो इसको मैं चेक करूँगा, इसका PCB खोलता हूँ तो मैं चेक करता हूँ इसमें क्या फ़ॉल्ट है। और ये बटन से बार बार इसको ना, ये इसका पावर बटन लगा हुआ है, ये यहाँ से बार बार इसको स्विच निकालते हैं, बटन ऑन ऑफ़ करते हैं। तो वो कहते हैं कि हमें रिमोट से फंक्शन करके दें। तो मैं एक जगह पे आया हूँ, कस्टमर की कंप्लेन थी, तो इसको मैं चेक करता हूँ कि क्या इशू आ रहा है, PCB में मसला है या इसका कोई और इशू है जो रिमोट से काम ये नहीं कर रहा। दोस्तों, इस PCB बोर्ड को मैंने खोल के बाहर निकाल लिया है। तो इसको चेक किया, इसमें फ़ॉल्ट ये आ रहा है कि हमने जब इसको ऑन किया रिमोट से, अभी रिमोट से ऑन है, तो आप देख सकते हैं जो आउटडोर की सिग्नल होती है, ये आप देख सकें ऑन है, इसमें आउटडोर में सप्लाई जा रही है। इट्स मीन कि ये आउटडोर ऑन होया हुआ है। अभी मैं अगर इसको रिमोट से ऑफ़ करता हूँ, आप देख सकते हैं कि ये इसको मैंने रिमोट से AC को ऑफ़ कर दिया है, तो इसमें आउटडोर को ऑफ़ हो जाना चाहिए। आप देख सकते हैं कि इनडोर बंद है, उसके बावजूद आउटडोर स्टार्ट है, मतलब आउटडोर में सप्लाई जा रही है। तो मज़ीद इसको मैं चेक करता हूँ कि ये जो सप्लाई आउट कर रहे हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट है। ज़्यादा ये जो 12 वोल्ट रिले लगी होती है, इस रिले में इशू आता है। मैं इसको खोलता हूँ, रिले को मैंने चेक करता हूँ, फिर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि ये रिले का ही फ़ॉल्ट है या कोई और इसमें इशू आया है। दोस्तों, इस AC को मैंने ये वाली रिले चेंज कर ली है मार्केट से ला के। आप देख सकते हैं कि इसने आउटडोर को ऑन किया हुआ है, सिग्नल यहाँ पे दिया हुआ है, इसको यहाँ पे ये ऑपरेट हुई हुई है। ये इसको 12 वोल्ट मिल रहे हैं और ये आप देख सकते हैं, ये चेक करें, कंटिन्यूटी शो कर रही है, मतलब ये यहाँ पे फेज़ खड़ा हुआ था, वो फेज़ यहाँ पे चला गया। अभी अगर मैं आउटडोर को ऑफ़ करता हूँ तो आपके सामने मैं दिखाऊंगा कि ये आउटडोर रिले ऑफ़ हो जाएगी। आपने इस बीप के साथ आपने इसकी रिले की ऑफ़ होने की भी वॉइस सुनी होगी। आपको मैं भी चेक करवाता हूँ। ये देखें, आप मीटर नहीं शो कर रहा है, इट्स मीन कि मेरी वो रिले ख़राब थी। ये रिले मैंने चेंज कर दी और हमारा ये AC, अभी मैं आपको AC के अंदर यही मैं PCB आपको AC के अंदर इंस्टॉल करके फिर AC को ऑन ऑफ़ करके चेक करवा देता हूँ। दोस्तों, इस AC के अंदर मैंने PCB लगा दी, इंस्टॉल कर दी और अभी AC ऑन की है, तो ये इनडोर चलना स्टार्ट हो गया है, चलना शुरू हो गया और आउटडोर की सप्लाई 2-3 मिनट बाद जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये माशाल्लाह बेहतरीन तरीके से रिले चेंज करने के बाद ही हमारा मसला हल हो गया। तो आई होप आपको वीडियो ये पसंद आई होगी। काइंडली मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू।